नमस्कार दोस्तों, ऐसे सीखें यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डेल के कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग रिव्यू करने जा रहे हैं। दोस्तों, इसको एक दिन पहले ही हमने फ्लिपकार्ट से मंगाया है। दोस्तों, रिव्यू करने से पहले मैं आपको एक बात बताने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आप ये सोच रहे हैं कि आज के ज़माने में जब स्मार्टफोन है, लैपटॉप है, हाईटेक ज़माना हो गया है पूरा, तो इसमें ये इतना पुराना कीबोर्ड की क्या आवश्यकता है आज के समय में। तो मैं बता दूं आपको कि अगर आप स्टूडेंट हैं और बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, बैंकिंग से रिलेटेड किसी भी एग्ज़ाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें आपकी इसकी ज़रूरत पड़ती है। अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे होते हैं, तो उस वक्त आपको जो एग्ज़ाम होता है वो हमारे 3 फेज़ में होता है। एक प्रीलिम्स होता है, उसका मेंस होता है, फिर इंटरव्यू होता है। तो प्रीलिम्स और इंटरव्यू की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन जब आप मेंस की एग्ज़ाम दे रहे होते हैं तो आपको जो आपका जो पेपर होता है उसको ऑनलाइन ही लिखना पड़ता है, और उस वक्त लिखने के वक्त आपको कीबोर्ड की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आपके पास कीबोर्ड है और आपको थोड़ा सा लिखने की अच्छी से प्रैक्टिस है, इसके ऊपर टाइपिंग अच्छी से प्रैक्टिस है, ठीक है, तो आपका मतलब काम बहुत ही सरल हो जाता है और आप आसानी से समय में इन सारी चीज़ों को आप लिख लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं, इसको खोलते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। पहले थोड़ा सा हम आपको दिखा दें इसके बारे में क्या क्या इसके ऊपर लिखा हुआ है। यहाँ ऑलरेडी आप देख रहे हैं, इस पे डेल का ये लोगो है, और ये इसकी जो वारंटी है वो 3 साल की वारंटी है इसकी। और अगर आप इसके पीछे देखें तो यहाँ कुछ इसके सिंपल सा कुछ की फीचर्स दिया हुआ है, बस नॉर्मल है जो सब में होता है। और जो इसका ये मॉडल नंबर है वो है KB212, ठीक है। और जो सिस्टम रिक्वायरमेंट है, तो ये आपको विंडोज़ 7 को, विंडोज़ एक्सपी को और विंडोज़ 8 को सपोर्ट करता है। इसके अलावा जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम लिनक्स होता है और मंटू होता है, उसमें भी ये काम करेगा, ठीक है। चलिए इसको खोल लेते हैं। चलिए इसको हम ऐसे निकाल लेते हैं पहले इसको। छोटा सा इसमें पेपर दिया हुआ है, कुछ डिस्क्रिप्शन है इसका, और मुझे लगता है कि आपको चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं, बस मुझे नहीं लगता कि इसमें इसकी आपको खास कोई भी हो सकता है, ठीक है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये जो कीबोर्ड है ये वायर्ड कीबोर्ड है, और इसमें कोई भी इस तरह का ब्लूटूथ नहीं है, ठीक है। तो अगर आप जब भी इसको इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो आपको ये इसको कनेक्ट करना पड़ेगा। और देखिए इस तरह का इसका ये जो वायर है काफ़ी लंबा है, जो आपके लिए एक फ़ायदे का सौदा है। अगर आपका पीसी आपसे दूर भी हो, ठीक है, तो आप उसको इसे कनेक्ट कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और एक थोड़ा सा इसमें स्टैंड टाइप का दिया हुआ है पीछे, जो अच्छा से अगर आप किसी टेबल पे इसको रखते हैं तो ये अच्छा से एडजस्ट हो जाए। तो चलिए हम आपको इसको कनेक्ट करके दिखाते हैं कि इसमें क्या क्या हो रहा है आपको। और इस तरह से हम आपको अपने पीसी में कनेक्ट कर रहे हैं इसको, आप देखेंगे। दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ कुछ इंडिकेटर दिया हुआ है, ठीक है। 1 है, 2 है, 3 है। तो इसके बारे में आपको बता दूं कि जो ये इंडिकेटर है, आपको जो स्क्रॉल लॉक होता है, अगर आप जब उस बटन को प्रेस करते हैं, ठीक है, तब ये जलता है। जैसे कि हमने प्रेस किया तो ये जल गया, आप देख रहे हैं यहाँ जल गया है, प्रेस किया ये बंद हो गया। जो ये है यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे ए लिखा हुआ है, या जो आप कैप्स लॉक जब ऑन ऑफ करते हैं, तो जैसे देखिए यहाँ पे इसका ये कैप्स लॉक है, और इसको हम यहाँ प्रेस करते हैं, देखिए कि यहाँ पे ये ऑन हो गया, ठीक है। ये जो है, ये आपको जो फर्स्ट दिया हुआ है इस साइड से, ये फर्स्ट का इसका ये है कि जैसे ही आप कोई नंबर लॉक करते हैं अपना, तो ये ऑफ हो जाता है। और नंबर लॉक कर लिए आप, तो ये जल गया यहाँ पे, इसको वैसे ही हटाएं, बंद हो गया, ठीक है। तो ये भी इस तरह से बंद हो गया आपका, ठीक है। तो दोस्तों, कुछ खास बताने के लिए है नहीं, और बहुत ही आसान है, बहुत ही नॉर्मल है, ठीक है। और आप इसको आराम से रख के इसको आराम से जो भी टाइप करना चाहिए आप टाइप कर सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है आपको। और जहाँ तक इसके प्राइस की बात है, तो इसको मैंने फ्लिपकार्ट से 360 रुपये में ख़रीदा था, और
इसके अलावा अगर आप इसको अमेजन से ख़रीदते हैं तो मैंने भी वहाँ प्राइस का कंपेयर किया था, तो अमेजन पे इसकी जो प्राइस है वो 394 रुपीज़ है, मतलब 394 रुपया है। और जो स्नैपडील है वहाँ पे आपको ये 485 रुपये में मिल जाएंगे, और ईबे में 525 रुपये। ठीक है, तो अगर आप इसको ऑनलाइन ख़रीदना चाहें तो ख़रीद सकते हैं, लेकिन इसके अलावा बेहतर होगा कि आप आपका जो लोकल जो मार्केट है वहाँ से पता कर लें कि इसका जो प्राइस है क्या है। ठीक है, उसके बाद इसको ख़रीदें और प्रैक्टिस करें। स्टूडेंट हैं तो बिल्कुल ख़रीदें इसको, बहुत ही सस्ता है और ये 300 रुपये कुछ ज़्यादा नहीं होता है। आप इसको ख़रीदें और प्रैक्टिस करें कि आप कोई भी अगर इस तरह का बैंकिंग अपना जो भी एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपको इसमें फ़ायदा हो। दोस्तों, तो ये रहा हमारा एक छोटा सा डेल कीबोर्ड का ट्यूटोरियल, सॉरी इसका ये रिव्यू और अनबॉक्सिंग। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो आपको अगर अच्छा लगा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, उसको कमेंट दीजिए। अगर आपको कुछ भी परेशानी हो रही है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स जरूर दें। और दोस्तों, वीडियो डिस्क्रिप्शन में नीचे में इस आपका लिंक दिया हुआ है, तो आप चाहें तो वहाँ से इसको खोल के वहाँ से इसको परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं आपके किसी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।